संध्या, किसी ने आपको दिल से याद किया है। संध्या, किसी ने आपको दिल से याद किया है। संध्या, किसी ने आपको दिल से याद किया है। संध्या, किसी ने दोस्तों वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना, काला काला SUBSRAB, ठीक है। इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें, और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर लीजिए तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल रिंग फॉर यू पर। आज हम आपको बताएंगे संध्या नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना है। संध्या नाम की लड़कियां बेहद आकर्षित होती हैं, समझदार होती हैं, धैर्यवान होती हैं, दोस्ती अच्छी तरह से निभाना जानती हैं और इनकी राशि कुंभ होती है। चलिए बताते हैं आगे की प्रोसेस। सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में। यहाँ लिखना है SANDHYA, संध्या नाम रिंगटोन डाउनलोड, क्लिक करना है। अब यहाँ इस तरह से इस पर क्लिक करना है, ये रिंगटोन खुल के आ जाएंगी। संध्या, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। संध्या, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। संध्या, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। इस तरह से रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।